अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, आज मैं आपको बटर चिकन बनाने सिखाऊंगी। यहाँ पे मैंने 700 ग्राम चिकन लिया है, जिसे मैंने 1 टेबल स्पून रेड चिली पाउडर, नमक और हाफ नींबू के रस से पहले मैंने मैरिनेट करके फर्स्ट मैरिनेट किया है इसे, और मैंने इसे 15 से 20 मिनट तक फ्रिज में सेट होकर निकाला है अभी तुरंत। और यहाँ पे मैं 250 ग्राम टमाटर ली हूँ, 2 टेबल स्पून रेड चिली पाउडर, बटर, नमक, 3 टेबलस्पून गार्लिक पेस्ट। यहाँ पे मैंने 100 ग्राम दही लिया है, कर्ड, और जिंजर पेस्ट 2 टेबलस्पून, फ्रेश क्रीम, और यहाँ पे मैं एक जावित्री ली हूँ और 2 छोटी इलायची, हरी इलायची, और हाफ टी स्पून गरम मसाला। सबसे पहले यहाँ पे मैं पहले टमाटर को इसका पेस्ट बना लेती हूँ। यहाँ पे मैंने कढ़ाई को गरम कर लिया है और इस पे मैं बटर डालूँगी। ये थोड़े से बटर ऊपर से गार्निशिंग के लिए रख देंगे। अच्छी तरह से मेल्ट कर से मैं बटर में ये जावित्री और इलायची को डालकर इसे थोड़े से पका लेंगे। इसे लो फ्लेम पे पकाना है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट। यहाँ पे मैंने 1 चम्मच, 1 से 1.5 चम्मच लिया है गार्लिक, और 1.5 टी स्पून जिंजर पेस्ट, और इसे अच्छी तरह से चलाएंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे ये रेड चिली पाउडर 1 टीस्पून, और इसे हम अच्छी तरह से पकाएंगे। और इसमें थोड़े से नमक ऐड कर लेते हैं, और मैं सभी मसालों को अच्छी तरह से पका लूँगी। ये मसाला जो है पक चुका है, और अब हम इसमें ऐड करेंगे टोमेटो प्यूरी। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, और हम इसमें ऐड करेंगे ये गरम मसाले। अच्छी तरह से इसे मिक्स करके, और अब हम इसे लो फ्लेम पे ढककर पकने देंगे जब तक हम सेकंड मैरिनेट की तैयारी करते हैं। ये मैंने चिकन को फ्रीज से निकाल दिया है सेट करके, और अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून जिंजर एंड गार्लिक पेस्ट, ये दही, रेड चिली पाउडर। इसमें थोड़ा ये तीखा बनता है, इसलिए इसमें रेड चिली पाउडर कुछ ज़्यादा ही यूज़ होता है। और इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे, और मिक्स करके इसे हम फिर फ्रिज में सेट होने के लिए 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे। और मैं इसमें ये मस्टर्ड ऑयल 2 टेबलस्पून ऐड करूँगी। इससे फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। और इसे अच्छी तरह से मिक्स करके, और अब हम यहाँ पे इसे फ्रिज से मैं सेट करके निकाल चुकी हूँ। सेकंड मैरिनेट तैयार है। और अब हम इधर हमारा मसाला पक रहा है। अब हम दूसरी तरफ इसे चिकन को
मैं पकाऊंगी। अब मैं यहाँ पे एक पैन चढ़ाई हूँ और इसे थोड़ी सी तेल देना है, 2 से 3 बूंद से अच्छी तरह से सब तरफ लगा लेना है। और यहाँ पे मैं तेल अच्छी तरह से चारों तरफ लगा दी हूँ और मैं यहाँ पे एक एक पीस को अच्छी तरह से इसमें डालना है और इसे एकदम लो फ्लेम पे रखना है। और हम इसे इस तरह से रख कर इसे चिकन के टिक्का को तैयार कर लेंगे, बटर की और इधर हमारा मसाला पक रहा है। एक तरफ सारे चिकन के पीसेस को मैंने इस पर डाल दिया है अच्छे से और मैं इसे अब ढक करके पकाऊंगी। और अब हम इसे चिकन को पलटेंगे। सभी चिकन को अच्छे से पलट लेना है। देखिए इस तरह से रेड हो जाएगा। दोनों तरफ इसी तरह से पकाना है रेड कर करके। चिकन देखिए अच्छी तरह से टिक्का तैयार हो गया है और ये अच्छी तरह से गल भी चुके हैं। और अब हम इस मसाले भी तैयार हो गए। सारे चिकन के पीसेस को अब हम इसमें ऐड कर देंगे। चिकन के पीसेस को मैं यहाँ पे ऐड कर चुकी हूँ। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे 2 से 3 मिनट तक हम ढककर पकाएंगे। और ये चिकन को अब हम चेक करेंगे। देखिए ये बहुत अच्छे से पक चुका है। इसमें हम 1 चुटकी चीनी ऐड करेंगे। इसे मिक्स कर लेंगे। और अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब इसे हम गार्निश करेंगे। गार्निश करने के लिए सबसे यहाँ पे पहले मैं क्रीम लेती हूँ। क्रीम को अच्छी तरह से ऊपर में डालना है और ये जो बचे हुए बटर थे इसे ऐड कर लेंगे। लीजिए बटर चिकन तैयार है। आप इसे नान या पराठे के साथ परोस सकते हैं।